It's good morning everybody. Let's start our topic today. तो आपको किस तरह से किसी भी टॉपिक के बारे में बोलना है, ये आपकी कुछ इंफॉर्मेशन ये वर्ड्स हैं जो आपके इंग्लिश में लाइंस को बेटर बनाने के लिए हम यूज करेंगे, जिसमें अदर वर्ड्स हैं और कुछ एक्स्ट्रा किसी के बारे में बोलना है तो हु विच या फिर आप दैट का यूज करके उसको बना सकते हो। जब आप कोई भी लाइन आपको बन गई है उसके आप उसको एक्सप्लेन करने के बाद आप आगे न्यू इन्फॉर्मेशन पे पहुंचते हो। जैसे आपको कोई इन्फो ऐड करनी है तो आप एंड बिसाइड्स एंड एडिशन टू इट as well as and obviously in addition to besides moreover or what is more what's more ऐड कर सकते हो। तो ये चीज़ें अपनी इंफॉर्मेशन को आगे बढ़ाने के लिए हैं। तो वापस चलते हैं टॉपिक पे। तो लेट्स टॉक ऑन द टॉपिक आज जैसे हम डिस्कस कर ले इंटरनेट। कोई भी टॉपिक आपको हो सकता है, इट कैन बी एनी टॉपिक, इट कैन बी अ थिंग, इट कैन बी अ थिंग, इट कैन बी अ पर्सन, ये कोई भी टॉपिक हो सकता है, कोई थिंग भी हो सकती है, कोई पर्सन भी हो सकता है। हम थिंग के बारे में बात करेंगे, पर्सन के बारे में लेटर ऑन वी विल डिस्कस अबाउट, बट मैं यहाँ पे वर्ड्स लिख दूंगा पर्सन के लिए भी। तो ठीक है, सबसे पहले हम किसी भी चीज के बारे में हम उसका इज लगा के उसका नेम ऐड करते हैं। उसका क्या ऐड करते हैं? नेम, वी ऐड द नेम। तो इंटरनेट इज इटसेल्फ अ नेम, इंटरनेट किसी चीज का नेम है तो आप इसका नेम ऐड करने की नीड नहीं है। अब इसकी आप डायरेक्ट किसके बारे में बात करोगे? डायरेक्ट यू विल टॉक अबाउट द क्वालिटी ऑफ इट। आप इसकी क्वालिटी के बारे में बात करोगे कि इसकी अच्छाई क्या है। तो इंटरनेट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आवर लाइफ, या जो भी आप इसका बोलना चाहो। इंटरनेट इज़ वेरी गुड, इंटरनेट इज़ एक्सेप्शनल, इंटरनेट इज़ वैल्यूएबल, जो भी आपको बोलना है तो आप उसकी क्वालिटी के बारे में बात करोगे। आफ्टर दिस क्वालिटी, इस क्वालिटी को आप काउंट करने के बाद आप एक एक्शन नोट करोगे, इसका एक्शन। और ये जो एक्शन है वो उसी क्वालिटी के ऊपर बेस होना चाहिए। मतलब आपका ये हो जाएगा कि आपने इस चीज के बीच में वाई ऐड करके, इट मींस बिकॉज लगा के, बिकॉज ऐड करके आप उसका एक्शन बोल रहे हो। और एक्शन में आपको वहां पे सिर्फ वर्ब्स ऐड करनी है। इट मींस एक्शंस ऐड करना है, वर्ब्स है कोई भी है। अगर सिंगल है तो आप इस एक्शन या वर्ब के पीछे एस और ई एस ऐड कर सकते हो अकॉर्डिंग टू द वर्ब। अगर प्लूरल है तो आपको एस और ई एस ऐड नहीं करना है। तो इस तरह से हम किसी भी चीज के बारे में बात कर रहे हैं। जैसे अभी इंटरनेट के बारे में बात हुई तो पहले इंटरनेट का नेम आ गया, जो भी है इंटरनेट इटसेल्फ का नेम। फिर आप बोलोगे इंटरनेट की जो उसकी क्वालिटी होती है वो आप डिस्कस करोगे। आफ्टर दैट उसके बाद आप इट वर्ड ऐड करोगे, क्योंकि आप इसका एक्शन के बारे में बात कर रहे हो। अब आपने उसका क्वालिटी और एक्शन बोल दिया। आप इसके साथ इसका एक और ज्यादा वर्ड्स भी होता है, जैसे अपने बोलते हैं इट्स। तो आप इट्स मीन्स यहाँ पे इसकी आपको कोई भी क्वालिटी की क्वालिटी बोलनी पड़ेगी। जैसे इट्स इंपॉर्टेंस इज ग्रेट, इट्स इंपॉर्टेंट। पहले तो आपने बोला इट इज इंपॉर्टेंट, ये इसकी क्वालिटी है, लेकिन बाद में आप यहाँ बोल रहे हो इट्स इंपॉर्टेंस, इट इज वैल्यूएबल, ये इसकी क्वालिटी होगी। इट्स वैल्यू इज, तो आप उसकी क्वालिटी की आगे और मतलब उसकी क्वालिटी को आगे अच्छाई उसकी और बताओगे या बुराई बताओगे, वो आप पे डिपेंड करता है कैसे है। तो आपको इस तरह से ये टॉपिक थोड़ा ध्यान से समझ लेना। मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स यही चीजें बोलते हैं, तीन ही बोल के बस ब्रेक लगा देते हैं। बट आप इसमें अगर ये भी आप ऐड करते हो तो यहाँ पे इस चीज का नेम आ जाएगा कि इंटरनेट क्या चीज है। सेम मेथड यूज होता है किसी भी चीज के लिए, यहाँ पे नेम आ जाएगा और यहाँ पे इसका नेम आ जाएगा। सेम मेथड यूज होता है, कोई पर्सन है तो आपको पर्सन में पहले उसका नेम ऐड कर दो और नेक्स्ट में उसके बारे में वो ही और शी जो भी चीज है वो ऐड कर दो। नेक्स्ट में आपने फिर दोबारा ही और शी ऐड करना कर सकते हो, जैसी भी आपकी इच्छा है। यहाँ पे आपने हिच और हर ये आप ऐड कर सकते हो। तो ये आप पे डिपेंड करता है कैसे। अब आप कहोगे सर हमें क्वालिटी और हमने उसको बिकॉज में लिख दिया है और एक्शन हमने बोल दिया उसको। कोई भी एक्शन में याद रखना, ध्यान रखना, कीप इन माइंड, ऑलवेज बियर इन माइंड वर्ब्स या उसका एक्शन ऐड होगा। जैसे वो क्या करता है, जैसे इंटरनेट इज गुड, ये तो इसकी क्वालिटी है, अब इसको एक्शन नहीं मान सकते। अब ये क्या करता है? इंटरनेट इज वेरी गुड फॉर एवरीबॉडी बिकॉज, अब इसका एक्शन आप बोलने जा रहे हो, बिकॉज इट
provides us knowledge, it provides us informations, it provides us कोई भी चीज़ आप बोल सकते हो कि ये चीज़ें ये देता है। तो आप इस तरह से इसका क्वालिटी और एक्शन, उसके बाद ये ऐड हो गया। अब आपने कहा है कि सर इतना हम बोल लिए ये सफिशिएंट है, नो दैट्स नॉट सफिशिएंट। व्हाई? बिकॉज यू नीड टू ऐड मोर एंड मोर इंफॉर्मेशन। आपको कम से कम 2 इंफॉर्मेशन ऐड करनी है स्पीकिंग पार्ट 1 आइल्स के अंदर, मीन्स 2 इंफॉर्मेशन इसके बारे में, 2 क्वालिटीज की बतानी है और आगे उसको एक्सप्लेन भी करना है। जब आपका टॉपिक होता है क्यों कारण, तो फिर तो आपको वहां पे बहुत सारी उसकी क्वालिटीज, उसके एक्शंस ऐड करने पड़ते हैं। तो हम बात करते हैं, हम इसकी जैसे आपने बोला है एक क्वालिटी और एक एक्शन बोल दिया, मान लो सपोज हमने क्या बोल दिया है, एक क्वालिटी और एक उसका एक्शन बोल दिया है। अब क्या करें सर, अब इसके लिए आपके पास ये लाइन कनेक्टर्स है, आप एंड लगाओ, बिसाइड्स लगाओ, ऑल्सो भी लगा सकते हो, ऑल्सो ऐड करके आप मोर और वर्स और इनमें से कोई भी ऐड करके आप आगे वाली इसी की क्वालिटी और एक्शन बोल सकते हो। इससे आपका टॉपिक आगे आगे बढ़ता जाएगा। जब आपको फाइनल में बोलना है तो आपने क्या वर्ड यूज करना है, लास्ट बट नॉट लीस्ट। तो आपको ये वर्ड ऐड करना है। अब आप कहोगे सर इन वर्ड्स की क्या वैल्यू है इनके अंदर। ओके, आप जब इसकी फर्स्ट लाइन कोई भी लाइन ऐड कर रहे हो, आप सिर्फ उसका नेम, उसका मीन्स वर्ब और उसका जो क्वालिटी या एक्शन है या वो क्या चीज है, व्हाट, ओके, वो आप ऐड करते हो। तो इट मीन्स कि आपने सिर्फ एक लिमिटेड वर्ड से इंग्लिश बनाई है। जैसे आपने कहा इंटरनेट इज वेरी वैल्यूएबल, ओके, इसके साथ आप अदर वर्ड्स अगर ऐड करते हो, जैसे मैंने आपको बताया हुए हैं ए से लेके जेड तक लगभग अदर वर्ड्स हमने अभी विद इन 10 डेज के अंदर वो अपने कंप्लीट किए हैं। तो आपको वो अदर वर्ड्स याद रखने हैं, जैसे अपार्ट फ्रॉम, इसके अलावा, जैसे अपार्ट फ्रॉम होता है के अलावा, तो अपार्ट फ्रॉम, असाइड फ्रॉम और बिसाइड्स, जैसे वो वर्ड्स है बहुत सारे ऐसे ए से बी से सी से हमने पूरे के पूरे वर्ड्स कंप्लीट किए हैं, जो आपकी एक लाइन को, आपकी एक सेंटेंस को बहुत ही बेटर बनाते हैं। आपका सेंटेंस सिर्फ सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट तक ही लिमिटेड नहीं होना चाहिए, आपको इसको आगे भी बोलना है। जैसे आपने कहा है कि लाइक यू हैव जस्ट यूज्ड इंटरनेट इज इम्पोर्टेंट, इंटरनेट इज वैल्यूएबल फॉर एवरी पर्सन, फॉर एवरी स्टूडेंट्स। तो आपको यहाँ पे फॉर एक इसको प्रेपरेशन कैटेगरी मानते हैं, बट इसको मैं अगर आप कुछ वर्ड्स इसके साथ यूज करते हो तो मैं इसको अदर वर्ड्स कैटेगरी में रखता हूँ, मीन्स कुछ एक्स्ट्रा सेंटेंस के साथ ऐड करना। अब आप क्या कहोगे कि सर हु और विच क्या चीज है। अब जब आपने लास्ट में कुछ भी चीज आपने इसके अंदर मेंशन किया है, कोई भी चीज, उसी के बारे में आप आगे और बताना चाहते हो, तो उसी के बारे में, तो यही हु और विच इस कैटेगरी वाला इंसान बन जाएगा या थिंग बन जाएगी, हु और विच इसमें। अब आप ये प्लीज थोड़ा सा ध्यान से समझो कि सर ये क्या चीज है। जैसे आपने अपने दोस्त के बारे में, किसी के बारे में बोला है कि माय फ्रेंड प्लेज क्रिकेट, माय फ्रेंड प्लेज क्रिकेट। क्रिकेट ये चीज है, इसको आप आगे एक्स्ट्रा बताना चाहते हैं, स्पेशलाइजेशन या एक्स्ट्रा इसको। अब ये थिंग है तो आपने यहाँ पे लगाना है विच, इसका हिंदी मीनिंग है जो, विच। अब आप इसकी अगर क्वालिटी बोलना चाहते हो तो इज लगाओ, इसका एक्शन बोलना चाहते हो तो वर्ब लगाओ। सेम मेथड यहाँ पे, मतलब विच, इट मींस यहाँ पे वही काम करना चाहते हैं। कैसे? जैसे माय फ्रेंड प्लेज क्रिकेट विच इज वेरी important for him, which is very important for him। तो आपने अदर वर्ड्स भी ऐड कर दिया, इट मींस प्रीपोजिशन प्लस और इज, इट मींस आप किसी क्वालिटी के बारे में। अगर आपको यहाँ पे ये कहना था जो उसे मींस एक अच्छा खिलाड़ी बनाती है, माय फ्रेंड प्लेज क्रिकेट विच मेक्स हिम अ गुड प्लेयर। अब ये मेक्स एक एक्शन है, एक वर्ब है, ये देखो। तो अब आप ये समझ गए होंगे कि अगर हमें कुछ और भी इसी के बारे में बताना है, थर्ड नंबर के बारे में, हम विच और हु लगा के बोल सकते हैं। अगर आप नहीं भी ऐड करना चाहते इस चीज को, अगर आप नॉलेज यहाँ तक रखना चाहते हैं तो वो भी सही है। जैसे मैं फॉर एग्जांपल आई लाइक दिस हुडी, आई लाइक दिस हुडी, या टी शर्ट कुछ भी, आई लाइक टी शर्ट विच इज वेरी इंपॉर्टेंट। अब विच मैंने किसके बारे में बताया है, किसके बारे में बताया, उस टी शर्ट के बारे में, मतलब उस टी शर्ट के बारे में मैंने क्या बोला है, कुछ
एक्स्ट्रा बोला है। तो अब मैं इतना भी सही है, आई लाइक दिस टी शर्ट, आई वियर इट ऑन सेवरल ओकेजन्स। तो आप इसमें ऐसे ही बोल सकते हैं आई लाइक दिस टी शर्ट, मतलब मैं इस टी शर्ट को पसंद करता हूँ, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मी एंड आई वियर इट ऑन स्पेशल ओकेजन्स, ऑन स्पेशल सेरेमनीज, ऑन स्पेशल फेस्टिवल्स, जो भी आप कहना चाहो। तो ये अब आपने कोई भी चीज़ के बारे में पहले उसकी क्वालिटी बतानी है, बिकॉज इट्स वेरी गुड, और इट्स जो भी है क्वालिटी बताने के बाद आप बिकॉज लगा के उसका एक्शन ऐड करोगे। अंडरस्टूड? आई थिंक यू हैव अंडरस्टूड। तो आपको अदर वर्ड्स ऑलरेडी मैंने बताए हुए हैं, ए से लेके जेड तक आप उनको यूज करना। ये भी हु जो आप यहाँ पे ऐड कर रहे हो, कोई भी चीज़ उसको बारे में थोड़ा एक्स्ट्रा बताने के लिए है। ये चीज़ क्या है, ये अपनी इंफॉर्मेशन जब फिनिश हो जाती है, न्यू इन्फॉर्मेशन इसके अंदर ऐड करते हैं। सेम टॉपिक चल रहा हो बट सेम ही, जैसे किसी के बारे में बता रहे हैं तो उसी के बारे में आप उसकी क्वालिटी और एक्शन बताने के बाद इन चीज़ों को वन बाय वन ऐड करके आप अपना टॉपिक कंप्लीट कर सकते हो। अंडरस्टूड? तो आपको इस तरह से टॉपिक कंप्लीट करना है। तो अभी आप स्टार्ट कर दो, कौन सा टॉपिक, आप प्लीज स्टार्ट योर टॉपिक या अबाउट द कंप्यूटर। Computer is important for all world. It is easy to use. In addition to it is very useful for all because it helps to work. Okay, it helps you. Who watched movie and listen music. Okay. Okay, good. It is stressless for us. It is stressless for us. फिर आपने it is stressless मतलब इसकी क्वालिटी बता दी है। It is stressless for us। अब इसके बारे में बताओ क्यों है? Because we can listen music and we can just watch the movies and do much more over there. ओके, तो इस तरह से आपने इसके बारे में, तो जो आजकल की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, जो आजकल की आवश्यकता है, नीड है, तो बोलोगे विच इज दी नीड ऑफ द आवर, विच इज दी क्राइम नीड ऑफ टुडे, भी बोल सकते हो विच इज दी नीड ऑफ द आवर। यस, यू स्टार्ट प्लीज। Internet is very important in our day-to-day life. It provides us plethora of knowledge about whole universe. Internet is a stress buster as well as it provides new ideas. Moreover, internet is very useful for every person due to the fact that we can get any type of information from this. It is very convenient and easy to use. We are happy after watching comedies on it. Last but not the least, its important is very good. Its importance is very good. Its importance is very good. Its के साथ आप यहाँ पे noun add करते हो, condition। ओके, ये थोड़ा सा वर्ड्स में डिफरेंस होता है। जैसे वहाँ पे आपने बोला है वैल्यूएबल, वहाँ पे एबल आप वर्ड नहीं यूज कर सकते। यहाँ पे इट्स वैल्यू, वहाँ पे आपने इम्पोर्टेंट बोला है, यहाँ पे आप बोलोगे इम्पोर्टेंस। अंडरस्टूड? इम्पोर्टेंस बोलोगे। वहाँ पे आपने सिग्निफिकेंट बोला है, यहाँ पे आप क्या बोलोगे? सिग्निफिकेंस। ओके, यहाँ पे इसका नाउन वर्ड होता है। आई विल टेल यू कि नाउन क्या होते हैं, बट आप यू कैन डू इट। इसके थोड़ा ट्रिक है कि लास्ट में कुछ वर्ड्स होते हैं, उनसे ट्रिक का पता चल जाता है कि यहाँ पे कौन से वाले वर्ड ऐड होंगे। ओके, तो इस तरह से आप इस टॉपिक को बोल सकते हो। यू स्टार्ट विच Songs. ओके, अबाउट द सॉन्ग। Songs is transbreaker. It plays essential part in our life, and songs are helpful for us. It provides us vocabulary as well as a good sense of speaking. It is an important day-to-day life in human due to the fact that I am happy after listening songs. Songs is motivational. It motivates us. It helps us reduce tension. Nowadays, we can get many songs from gadgets. Moreover, song is like a charger. It fills the energy in our body. Very good, that's great ones. Now you start. Internet has become a first preference of the people of the world. It provides the all sorts of entertainment things as well as knowledge and informations of the national and international area. Apart from it, internet is considered as a exclusive soul of people because it helps to complete any work within a nanosecond. Thereby, many of the businessmen find their any useful data without any hitch. Last but not least is that internet is convenient way to meet the needs of people who give their preference to buy things online with the help of internet. Okay, great. You start, please. Internet is valuable
for everyone because it helps to provide information about study. In addition to it, collect the news. It learns to new things and knowledge of our world. Okay. Yeah. You start, please. I would like to about to speak my topic is study. Study is an important aspect that playing a role in the modern world in life. People need to good advance to be people able to serious in the competitive world. Study give is get knowledge and new ideas. Okay, good. No idea of the world around us with the study of our study of the our people's. Okay, good, very good. Well tried. You need to do more and more practice. Sir, लोग मैंने बिना study तो मतलब Okay, okay. Without some study. people without study anyone. Yeah, without study, some people. Okay, without study, some people. Without is also the other words you can use. I have already told you. No problem. Keep abreast of. That's the words. Keep abreast of का मतलब है किसी के साथ साथ चलना या किसी पे नवीन जानकारी प्राप्त करना. तो I keep abreast of latest knowledge. Okay, latest knowledge. I keep abreast of latest knowledge with the help of internet. So please keep in mind this line. Your line, please. I keep abreast of latest knowledge with the aid of or help of internet. So, okay, I keep abreast of latest knowledge with the aid of internet, with the help of internet. Sorry, which one? Which one? Okay, किसी के साथ साथ चलना या किसी की नवीन जानकारी रखना. Okay. So that's great one, and I have already given you the topic. That one is internet. You have spoken song and like computer study. So all the four topic you need to brush upon on these four topics, and I will listen these topics from you tomorrow. Okay. So I hope if you have any problems with regard to any content, any word, any line. Okay, no problem. Please always use with regard to meaning. With regard to meaning. के संबंध में के विषय में के बारे में. ओके, सो गुड वन सर. तो आपको अदर वर्ड्स में पहले बहुत अच्छी कमांड बनानी है. जैसे ये विद रिगार्ड टू भी क्या है, एक कैटेगरी ऑफ द अदर वर्ड है. और अपार्ट फ्रॉम ये भी एक अदर वर्ड है. अपार्ट फ्रॉम, असाइड फ्रॉम. प्लीज ए वाले वर्ड्स मुझे बताओ. अपार्ट फ्रॉम. Okay, aside from. In a sentence, in a simple, not sentence like just use words like in a small phrase के way में use करो इसको. जैसे apart from IELTS, it means IELTS के अलावा. आप IELTS के अलावा क्या करते हो? कोई कोचिंग करते हो? I mean स्पोकन करते हो या कोई और कुछ भी करते हो? तो apart from IELTS, apart from IELTS class, I attend spoken class, I attend math class, जो भी class है. Okay, और बोलो ये वाला, you speak please. among और मे बी amongst किसी के बीच. तो इसमें भी आप वर्ड यूज कर सकते हो. पहले अपना सेंटेंस बोलो, उसके बाद amongst या among लगा के किसी टू पर्सन्स के बीच में, जिसमें मैंने आपको बहुत बढ़िया तरीके से बताया है. amongst, amidst, between और and के बीच में मैंने आपको अच्छी तरह से बताया है कि कहाँ पे कैसे इनको यूज करना है. और according to means के अनुसार. Like this internet is very important according to the whole world, or maybe according to the whole world internet is very important. ओके, और इन चीज़ों को भी आपने ऐड करना है अपनी इंग्लिश के अंदर. बी वाले वर्ड्स कौन कौन से हैं? बिसाइड्स, इसका मतलब के अलावा होता है. और कौन सा वर्ड है? बियॉन्ड इज से दूर के परे. आप कई बार यूज करते हो, सर दिस टॉपिक इज बियॉन्ड माय कम्प्रहेंशन, दिस टॉपिक इज बियॉन्ड माय अंडरस्टैंडिंग. समटाइम्स यू यूज इट. ओके, नेक्स्ट बाय मीन्स ऑफ, लाइक के द्वारा या से या के जरिए. बाय मीन्स ऑफ इंटरनेट, बाय मीन्स ऑफ डोर, बाय मीन्स ऑफ की. ये सब चीजें आपको पता होनी चाहिए. के द्वारा. ओके, नेक्स्ट प्लीज कुछ और सी के बारे में. सॉरी, डी कौन सा?
bearing किसी को छोड़कर, ओके, सी वर्ड्स consider, कंसीडरिंग, ओके, कंसीडरिंग को मानते हो या को देखते हो या को ध्यान में रखते हुए, ये वर्ड्स भी जैसे आप ये कहो कि आज मौसम बहुत अच्छा है, द वेदर इज प्लेजेंट टुडे, या इट इज अ प्लेजेंट टुडे, ओके, तो आज मौसम बहुत अच्छा है, किसको ध्यान में रखते हुए, किसकी चीज को, कोई भी चीज आप सोच सकते हो कि यस, टेम्परेचर को या कुछ भी किसी भी चीज को ध्यान में रखते हुए, तो आप या फिर आप कहोगे कि हमें आज पिकनिक पर जाना है, वी विल गो ऑन पिकनिक, किसको ध्यान में रखते हुए, वेदर को, कंसीडरिंग दी वेदर, ओके, कंसीडरिंग वेदर या कंसीडरिंग वेदर अपडेट्स या कंसीडरिंग वेदर रिपोर्ट के को ध्यान में रखते हुए जो भी, तो आपने सी से डी से ई एफ जी एच आई जे के आला मतलब क्यू आर एस टी यू डब्ल्यू जेड तक जो भी आपने किया हुआ है, ये आपको अपने माइंड में अच्छी तरह से, पहले इस तरह से, फिर आपको ये सेंटेंस भी अच्छी तरह से बनाए हुए इनको यूज करो। और कुछ हमारी जो इंग्लिश में कहीं पे भी हमें लगता है कि टाइम एंड सिचुएशन चेंज हम कर रहे हैं, वी आर चेंजिंग द टाइम एंड सिचुएशन, तब हम इसी फर्स्ट सब्जेक्ट के जस्ट बाद वर्ब से पहले हम कुछ ऐड कर देते हैं जिससे हमारी टाइम एंड सिचुएशन चेंज हो जाती है। जैसे आप कहते हो कि मैं इंग्लिश सीखता हूँ, आई लर्न इंग्लिश, आई लर्न इंग्लिश, लेकिन आप यही कहते हो कि मुझे इंग्लिश सीखनी पड़ती है, तो आप क्या बोलते हो, आई हैव टू लर्न इंग्लिश, ये एक सिचुएशन चेंज हो गया। तो आपको कहीं पे जो ऐड वर्ड करनी है तो इस तरह से आप वर्ड्स को ऐड कर सकते हो। अभी अपने एक टॉपिक किया है इंटरनेट, विद द हेल्प ऑफ इंटरनेट, आई मीन विद द हेल्प ऑफ इंटरनेट की सहायता से यू विल सर्च एंड फाइंड मोर एंड मोर टॉपिक, ओके, और टॉपिक फाइंड आउट करोगे, यू विल गेट more and more knowledge, get more and more information with regard to the other three topic, the computer, song, and the last one is a study. So you will collect the information and need to speak the quality and action of that particular thing. And even I have just given you the best teacher, I think the best teacher you need to also learn. So 5 topics, you have internet, you have spoken today, the topic is on the internet, you have spoken today, the 4 topics you need to learn and you need to speak tomorrow. So thank you very much for giving your valuable time, sir. I will see you very soon. Till then, take care and bye bye.